अस्सलामुअलैकुम। S1 की अनबॉक्सिंग करने लगे हैं। अनबॉक्स तो हमने पहले के कर लिया हुआ था, तो अभी ओपन करते हैं इसे। इसमें कुछ इसका पाउच है, सिलिकॉन पाउच। ये कुछ पेपर वर्क है। इसके बाद जी ये है डिवाइस। ये इसकी लुक है, बहुत ही प्यारी लुक है इसकी। तो इसे स्टार्ट कर लेते हैं। ये जो फिंगरप्रिंट सेंसर इसमें लगा देंगे। कंटिन्यू। काफ़ी तेज़ है फिंगरप्रिंट सेंसर इसका। तो मैं इससे पहले A50 यूज़ कर रहा था, वो तो बहुत ही बकवास है सेंसर उसका। इसमें चेंज कर सकते हैं आप। फेस अभी हम नहीं ऐड करेंगे, इंपोर्ट डाटा नहीं, इंपोर्ट भी नहीं करेंगे। ये जस्ट हम स्टार्ट कर। तो ये है जी, कैमरा भी इसका काफ़ी अच्छा है। इसका फ्रंट कैम, इधर मेरे मोबाइल की फ्लैश चल रही है इसलिए कुछ वीडियो अच्छी नहीं आएगी। डिस्प्ले क्वालिटी बहुत अच्छी है इसकी, बहुत ही अच्छा डिस्प्ले है इसका। इसका भी हम गेमिंग रिव्यू भी लेके आएंगे। तो ये है जी डिवाइस। ये डिवाइस है, इसके साथ कुछ एक्सेसरी भी है। ये इसकी पावर ब्रेक है। इसकी माइक्रो USB केबल है। ये इसकी हैंड फ्री है।